10 मरला जो हाउस कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है ग्रे स्ट्रक्चर पे वो कितनी आ रही है हमारे 2025 में। मेन गेट इंस्टॉल होगा, चुकाट्स होंगी हमारी, कंप्लीट प्लास्टर होगा, फ्लोरिंग कच्चे होंगे, सारा फ्लोर कंक्रीट फ्लोरिंग होगा जिसमें हमारे सेप्टिक टैंक होगा। ये हमारा प्रोजेक्ट बाबडा टाउन में है। इसकी जो अपडेट अभी प्रेजेंट जो चल रही है, ग्रे स्ट्रक्चर हमारा रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं ग्रे स्ट्रक्चर रेडी है, सीलिंग वर्क स्टार्ट है हमारा, इलेक्ट्रिक वर्क जो है वो भी हो चुका है, वायरिंग सारी हो चुकी है इसमें, और टॉप पे जो है मार्बल इंस्टॉल हो रहा है। और प्रेजेंट जो है आपको ये भी बताना है कि 10 मरला जो हाउस कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है ग्रे स्ट्रक्चर पे वो कितनी आ रही है हमारे 2025 में। अक्टूबर का मंथ जो है वो स्टार्ट हो चुका है। इसमें कॉस्ट क्या आ रही है, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। इस तरह डिफरेंट कैटेगरीज की वीडियोस अपलोड हो रही होती हैं, इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक आ रही होती है। प्रोफाइल लाजमी विजिट कीजिएगा, वहाँ पे आप लोगों को डिटेल से हर स्टेप की जो है वीडियो आ रही होती है, ताकि इन्फॉर्मेशन जो है आप लोग स्किप ना करें। किसी और सिटी से हमारी वीडियो देख रहे हैं, आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव हो सकती है। और अगर बात करें 10 मरला ग्रे स्ट्रक्चर में चीज़ें क्या आती हैं, कंप्लीट ग्रे स्ट्रक्चर होता है। इसमें मेन गेट इंस्टॉल होगा, चुकाट्स होंगी हमारी, कंप्लीट प्लास्टर होगा, फ्लोरिंग कच्चे होंगे, सारा फ्लोर कंक्रीट फ्लोरिंग होगा जिसमें हमारे सेप्टिक टैंक होगा, वाटर टैंक इसमें इंक्लूड होगा, और गलियां पैसेज जो है वो भी कंक्रीट फ्लोरिंग सारी होगी। इसमें टॉप पे जो है हमारा मार्बल चूज कर सकते हैं, या आप वहाँ पे टाइल लगवानी है आप टाइल भी लगवा सकते हैं। ग्रे की अगर बात करें, हमारे 95 जो है 95 98 तक ग्रे स्ट्रक्चर कॉस्ट आ जाती है A+ क्वालिटी में। इसी तरह अगर फिनिशिंग क्वालिटी में जाएं, फिनिशिंग कैटेगरी की क्या कॉस्ट आ जाती है। अगर आपके पास बजट ओवरऑल, फिनिशिंग की कैटेगरी आप पे डिपेंड होती है, आपने किस क्वालिटी का जो है वर्क करवाना है, किस तरह की वर्किंग करवानी है, फिनिशिंग डिटेल उस तरह मैटर करती है। अगर आप गुड क्वालिटी में जाती हैं वो कॉस्ट 96 97 तक जाती है। अगर आप फिनिशिंग हाई करते हैं तो वो कॉस्ट 120 तक 125 तक जा सकती है, इस तरह इंक्रीज हो सकती है। यानी कि अगर आपके पास 210 तक बजट है या 2 के अराउंड बजट है, 2+ सी, तो आपका जो है 10 मरला का घर रेडी हो सकता है। इसमें ये सारी डिटेल्स थी, ये इन्फॉर्मेशन थी। कोई क्वेश्चन है रिलेटेड टू फिनिशिंग या ग्रे स्ट्रक्चर, आप डायरेक्टली पूछ सकते हैं। सर डिफरेंट प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, DHA में भी, अदर सोसाइटीज़ में भी हम डिलीवर कर रहे हैं, अदर सिटीज़ में भी हम अप्रोच करके जो है डिलीवरी वहाँ पे भी दे रहे हैं अकॉर्डिंग टू सिविल्स। सारी चीज़ें जो है वो पॉइंट हमने पॉइंट नोट करनी होती हैं, और हर पॉइंट पे जो है हर पॉइंट पे कोई ना कोई चीज़ होती है जो हम स्किप करते हैं, बाद में परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो इस तरह फिनिशिंग कैटेगरी में जाएं, फिनिशिंग में भी काफ़ी सारी चीज़ें जो होती हैं जो हमें सेट करनी होती हैं, काफ़ी सारी चीज़ें जो है हमें कवर अप करनी होती हैं जो कि आप लोगों को नॉलेज नहीं होता। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इन्फॉर्मेशन आप स्किप ज़रा भी ना करें, नॉलेज आप लोगों तक डिलीवर होता रहे। अल्लाह हाफिज़।